वो इसी में आ रहा है। तो हम लोगों ने जहां तक किया था पिछली क्लास में, वो कुछ तुम लोग को क्वेश्चंस भी कुली वाले करने के लिए, आज हम लोग जो क्वेश्चंस करेंगे दैट विल बी देयर विल बी टू कॉन्सेप्ट विल बी डिस्कसिंग। वन इज दिस काइंड ऑफ क्वेश्चन वेयर द पर्सन हु इज स्टैंडिंग इन द लिफ्ट इज हिमसेल्फ पुलिंग द यू नो लिफ्ट, तो उस केस में क्या होता है, उसका वेट चेंज कर जाता है, उसका जो नॉर्मल रिएक्शन जिससे वो पुश कर रहा है लिफ्ट को, that changes because of the tension force which is acting on the upward direction. So this concept is very important. There is a lot of questions which are being asked in this. So we'll do 2-3 questions based on this, and then we'll move to the pseudo force concept. So this will bring an end to this chapter. So let's start. So pehla hai ye, to paint the side of the building, painter normally hoists himself up by pulling on a rope A as in the figure. So, you know, ये जो एक फोर्स लग रहा है, ये आदमी इसको नीचे की तरफ पुल कर रहा है. Now, mass of the painter is 80 kg and that of a platform is 20 kg. With what force painter should pull the rope so that he is at rest? From free body diagram of man and normal force N between mass and platform. Make free body diagram of platform and find N again. So basically हम लोग ये एक केस को डिस्कस कर रहे हैं. यहाँ पे क्या है, ये पेंटर का वेट मास दे रखा है 80 kg और प्लेटफॉर्म का मास है 20 kg. सो अगर हम लोग ये आदमी का फ्री बॉडी डायग्राम बनाए, सो द वेट ऑफ दिस पर्सन, लेट्स से द मास ऑफ दिस प्लेटफॉर्म इज कैपिटल M, मास ऑफ दिस पर्सन इज स्मॉल M. So let's say the mass is small m and the value of small m is equal to 80 kg and mass of the value of capital M is equal to 20 kg. So the weight of the man which is pushing the platform downward is mg. The platform pushes the man upward with a force of normal reaction N. And because this person is holding this string also, जिससे कि वो platform को रोके हुए है, तो the tension T is acting upward. So now if you write the equation for this, for the person to be stationary, जितना force ऊपर लग रहा है, all the forces which is acting upward, ऊपर कौन कौन सा force लग रहा है, T और N, और जो forces नीचे लग रहा है mg के बराबर, तो जितना फोर्स ऊपर लग रहा है उतना ही फोर्स नीचे लग रहा है, और ये दोनों फोर्स एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं. सो टी प्लस एन इज इक्वल टू एम जी हो गया. सो यहाँ पे अगर हम लोग टेंशन टी की बात करें, तो ये हमारा पहला इक्वेशन हो गया. एम का मास 80 केजी है, तो हम लोग इसको लिख सकते हैं टी प्लस एन इज इक्वल टू 80 इंटू 10, राइट. So this will be equal to T plus N is equal to 800 Newton. Now, if we draw the free body diagram of this platform, अब platform पे देखो, ये जो normal reaction ये platform इस आदमी के ऊपर लगा रहा है, वही same normal reaction ये आदमी इस platform पे लगा रहा होगा. Platform का खुद का mass होगा और उसका वेट होगा mg, और ये टेंशन T ऊपर की तरफ लग रहा है, राइट. नाउ इफ यू राइट द इक्वेशंस हियर, यू विल फाइंड T प्लस N. सी दिस होल रोप व्हिच इज कमिंग फ्रॉम हियर टू हियर विल हैव सेम टेंशन बिकॉज दिस इज द सेम रोप. सो द टेंशन T इज इक्वल टू द डाउनवर्ड फोर्स N प्लस mg. Now this will give you T is equal to N plus mass 20 into 10, 200. So T is equal to N plus 200. अब हमारे पास दो इक्वेशन है, इससे हम लोग को आ जाएगा T minus N is equal to 200. So this is our first equation, this is our second equation. Now we have to solve these, इन दोनों को सॉल्व कर लो आप. T plus N is equal to 800 and T minus N is equal to 200. If you add them together, this gets cancelled. 2T is equal to
1000 and 10 cent t is equal to 1000 by 2, which is equal to 500 newton. So the 10 cent t is equal to 500 newton here. Now we have to calculate. So with what force the painter should pull the rope so that he is at rest. So we have found that force 10 cent t is equal to 500 newton. Now the second part, from free body diagram of man, find normal force. मतलब इस वाले equation से normal force निकालना है. तो भाई t plus n is equal to 800 है. T का value 500 है. 500 plus n is equal to 800. So n is equal to 800 minus 500, which is equal to 300. Okay. So this is your second part of the question. And then eventually make free body diagram of platform and find n again. तो ये free body diagram हमने platform का बनाया हुआ है. इससे अगर हम लोग n निकालेंगे, t minus n is equal to 200. 10 cent t दे रखा है, 500 minus n is equal to 200. So this again will give n is equal to 500 minus 200. This is again equal to 300 newton. Clear है बच्चों? समझ में आ गया आपको? Yes, sir. So here in this question, what we saw, we had to keep the platform stationary, right? Now in the next question, we are going to, we are going to increase the, we have to find the acceleration. We'll try and find the acceleration. See, in this question, this is a slight variation of the thing which we have done abhi. Thoda sa change hai pichle wale se. Isme kya change hai? To paint the side of the building, a painter normally hoists himself up by pulling on the rope A. Ab dekho, paint karne ke liye pehle to wo ground pe hoga, usko upar height tak jana padega. Mass of the painter yahan pe bhi 80 kg hai, platform 20 kg ka hi hai. With what force painter should pull the rope so that he is accelerating upward at the rate of 2 meter per second square. तो हमें निकालना है किस फोर्स से ये इसको पुल कर रहा है कि ये जो है एक्सेलरेट करेगा a इज इक्वल टू 2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से. वहां पे स्टेशनरी रखना था, यहाँ पे एक्सेलरेट कराना है. तो थोड़ा सा कॉन्सेप्ट यहाँ पे चेंज होगा, एक एक्स्ट्रा हम लोग को समझना पड़ेगा फोर्स के इसको. तो यहाँ पे देखो नॉर्मल रिएक्शन ऊपर की तरफ एन लग रहा है, एम जी नीचे के तरफ लग रहा है और 10 सेंट टी इस पे ऊपर के तरफ लग रहा है. तो ये इवेंचुअली ये आदमी क्या है, ऊपर एक्सेलरेट कर रहा है ए एक्सेलरेशन से, राइट. तो हम लोग इसका इक्वेशन क्या लिखेंगे, टी प्लस एन जो अपवर्ड फोर्स है माइनस स्मॉल एम जी इज इक्वल टू एम ए. ए का वैल्यू हम लोग को दे रखा है यहाँ पे 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर. ए इज इक्वल टू 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर यहाँ पे दे रखा है. अब हम लोग, ये हमारा पहला इक्वेशन हो गया, फर्स्ट इक्वेशन हो गया. और अगर हम लोग इस प्लेटफॉर्म का इक्वेशन देखें तो यहाँ पे नॉर्मल रिएक्शन एन नीचे की तरफ लग रहा है, इसका खुद का वेट कैपिटल एम जी है और जो टेंशन टी है. तो बिकॉज ये प्लेटफॉर्म जो है ऊपर एक्सेलरेट कर रहा है, राइट. तो इस केस में जो फोर्सेस अगर हम लोग लिखेंगे तो टी माइनस एन माइनस एम जी है ना, ऊपर फोर्स टी लग रहा है, नीचे एन और एम जी लग रहा है, इसलिए माइनस इज इक्वल टू टोटल मास एम इनटू एक्सेलरेशन है. सेकेंड इक्वेशन हो गया. अब इन दोनों को हम लोग सॉल्व कर लेते हैं. सॉल्व करेंगे तो हम लोग को तो पहले फोर्स निकालना है, मतलब टी निकालना है. तो ऐड कर देते हैं, प्लस एन माइनस एन कैंसिल हो गया, टू टी माइनस ऑफ कैपिटल एम प्लस स्मॉल एम इंटू जी, राइट, इज इक्वल टू एम प्लस कैपिटल एम इंटू ए एक्सेलरेशन. अब ये यहाँ पे वैल्यू अगर हम लोग लिखते हैं, सो टू टी माइनस एम प्लस एम मतलब 80 प्लस 20 इंटू 10 इज इक्वल टू स्मॉल एम प्लस एम, स्मॉल एम प्लस एम अगेन 80 प्लस 20 इंटू ए. सो 2t और a का वैल्यू यहाँ पे 2 दे रखा है. सो 80 इंटू 2
100 इंटू 10 1000 हो गया, इज इक्वल टू 100 इंटू 2 200 हो गया, 2t इज इक्वल टू 1200, 10 cm इज इक्वल टू 600, तो ये 600 न्यूटन हो गया टेंशन यहाँ पे। क्लियर है बच्चों? तो वहां पे 500 न्यूटन था, यहाँ पे 600 न्यूटन है। अब यहाँ पे भी सेकंड पार्ट में नॉर्मल रिएक्शन निकालने बोला है। नॉर्मल रिएक्शन निकालने के लिए अगर हम लोग आदमी का फ्री बॉडी डायग्राम बना के निकाले तो कह रहा है टी प्लस एन माइनस स्मॉल एम जी इज इक्वल टू स्मॉल एम। वैल्यूज पुट कर लेते हैं, टी का वैल्यू 600 प्लस एन माइनस 80 इंटू 10 इज इक्वल टू 82 इंटू 2, एन इज इक्वल टू 800 प्लस 160 माइनस 600 इज इक्वल टू 360, तो नॉर्मल रिएक्शन 360 न्यूटन हो। थर्ड पार्ट में भी सेम आएगा, कह रहा है फ्री बॉडी डायग्राम इसका मतलब प्लेटफॉर्म का बनाओ, तो ये नीचे वाला इक्वेशन को हम लोग सॉल्व कर लेंगे, टी माइनस एन माइनस एम जी इज इक्वल टू कैपिटल एम। वैल्यूज पुट कर लेते हैं, टेंशन टी 600 है, माइनस एन और कैपिटल एम यहाँ पे जो मास है इसका प्लेटफॉर्म का, प्लेटफॉर्म का मास हम लोग को 20 इंटू 10 इज इक्वल टू 20 इंटू 2। वैल्यूज पुट करेंगे, 600 माइनस 200 माइनस 40 इज इक्वल टू एन, सो 360 इज इक्वल टू एन। इससे भी सेम वैल्यू है। क्लियर बच्चों? Have you guys understood this? सभी को आ गया बच्चों? Yes sir. अब ये क्वेश्चन खुद से सॉल्व करके बताइए मुझे आंसर, ट्राई कीजिए इसको करने का।
See, in this question, a 70 kg man standing on a weighing machine in a 50 kg lift pulls on the rope which supports the lift as shown in the figure. Find the force with which the man should pull on the rope to keep the lift stationary and the weight of the man as shown by the weighing machine. तो यहाँ पे एक weighing machine लगा हुआ है और एक lift है, ये आदमी इस lift को hold करके रखे हुए। तो अगर हम लोग पहले आदमी का अगर हम लोग फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं तो एक टेंशन टी लग रहा है, ये इसका वेट आदमी का स्मॉल एमजी है और इस पे नॉर्मल रिएक्शन एन है ना। तो ये जो वेइंग मशीन क्या शो करता है वैल्यू, इट ऑलवेज शोज द वैल्यू ऑफ द नॉर्मल रिएक्शन है ना। वो जो नॉर्मल रिएक्शन होगा वही उसका वेइंग मशीन शो करता है वैल्यू है ना। तो अब हम लोग, क्योंकि आदमी जिस वेट्स जिस फोर्स से पुश करेगा वेइंग मशीन को, वही फोर्स से वेइंग मशीन इसको वापस पुश करता है, और जिस फोर्स से वेइंग मशीन इसको वापस पुश करता है वही उसका वेट शो करता है वेइंग मशीन। तो अगर इसको स्टेशनरी रखना है तो आदमी के ऊपर टेंशन टी प्लस एन इज इक्वल टू स्मॉल एम जी, फर्स्ट इक्वेशन हो गया। अब अगर हम लोग फ्री बॉडी डायग्राम इस लिफ्ट का बनाए तो इस लिफ्ट पे एक ये लगा हुआ है, इस पे टेंशन टी ऊपर की तरफ, एक और टेंशन टी ऊपर की तरफ है ना, टी प्लस टी टू टी हो गया, इस पे ऊपर की तरफ लग रहा है। एक नॉर्मल रिएक्शन ये एन, इसका खुद का जो वेट होगा एम जी, राइट। तो अब अगर हम लोग इसका इक्वेशन लिखते हैं तो टी प्लस टी इज इक्वल टू कैपिटल एन प्लस कैपिटल एम जी, सेकेंड इक्वेशन, राइट। अब हम लोग को इन दोनों को सॉल्व करना है, तो अगर इसको सॉल्व कर लेंगे, हम लोगों को टी का वैल्यू पहले निकालना, बाद में एन का वैल्यू निकालना है। इनको अगर हम लोग एड कर देंगे, एडिंग वन इन टू, तो अगर आप इन लोग को एड करते हो, देखो टी टू टी प्लस टी थ्री टी हो गया, प्लस एन इज इक्वल टू एन प्लस कैपिटल एम प्लस स्मॉल एम जी। अब ये इधर एन और इधर एन कैंसिल हो गया, तो इससे हमारा आया एडिंग वन एंड टू वील गेट थ्री टी इज इक्वल टू एम प्लस स्मॉल एम इन टू जी, और कैपिटल टी इज एम प्लस स्मॉल एम इन टू जी डिवाइडेड बाय थ्री। ठीक है, अब हम लोग इस टी का वैल्यू, राइट, अच्छा इसमें वैल्यूज पुट कर दो। कैपिटल एम दे रखा है 70 केजी, सॉरी कैपिटल एम 50 केजी, तो 50 प्लस 70 इंटू 10 अपॉन 3, 120 into 10, 1200 by 3, 400 newton हो गया tension, ठीक है। अब T का value 400 newton हम लोग first वाले में use कर लेते हैं, so T plus capital N is equal to small mg, 400 plus N is equal to small m है, यहाँ पे 70 into 10, N is equal to 700 minus 400, 300 न्यूटन। आ गया समझ में बच्चों? Have you guys understood?
यस दिस क्वेश्चन यू कैन डू एज होमवर्क सिमिलर काइंड ऑफ क्वेश्चन दिस इज अ नाइस क्वेश्चन यू कैन जस्ट ट्राई डूइंग राइट नाउ प्लीज अटेम्प्ट दिस I have a choice to answer. Sir, for second one. Nay, option is fourth option. It is zero acceleration. Let's try it, okay? So, a man of mass m stands on a platform of equal mass small m. And pulls himself by two ropes passing over pulley as shown in the figure. So if I draw the free body diagram of this person, so there is one tension T acting upward, right? So if he pulls the each rope with a force equal to half his weight, his upward acceleration will be. So half his weight. So if means each of these tensions are same, okay, T and T, because it is equal forces. The value of each of these tension is given as half of his weight. So if his mass is small m, so T will be equal to mg by 2. And this is also mg by 2. Now if you see, the weight is mg and the normal reaction is n, okay? And we have to calculate if he pulls each rope with a force equal to half his weight, his upward acceleration would be. So we have to calculate the upward acceleration here. Now again, if we draw the free body diagram of this platform, so there is a tension T acting upward. There is this another tension T acting upward, right? And then a normal reaction N, because the person would be pushing the platform downwards. And the weight of this platform mg, right? And because this person is, so if he pulls each rope so that his upward acceleration, so because the platform is moving up, the person will also move up, so platform is moving up, okay? Now let's calculate the values here, write the equations here. So we'll have 2t, if it is accelerating upward, 2t, plus n minus small mg is equal to small ma. And if we calculate it here, the upward forces
टू टी माइनस एन माइनस एम जी अगेन इज इक्वल टू एम ए राइट. सो इफ यू एड देम टूगेदर यू विल हैव प्लस एन माइनस एन गॉन. 40 माइनस 2mg इज इक्वल टू 2ma राइट. नाउ द वैल्यू ऑफ द टेंशन टी इज mg बाय 2. 4 टाइम्स mg बाय 2 माइनस 2mg इज 2ma. सो दिस इज 2mg माइनस 2mg. 0 इज इक्वल टू 2ma और एक्सेलरेशन इज 0 upon 2m which is equal to 0 meter per second square. So the answer here is 0 in this case. Is it clear? Clear, bachcho? Yes, sir. Now this is another concept based on constraint only, which tells us the relationship between the velocities when two blocks are joined together, velocities of these two blocks. So component of velocity along the length of the string of any two point of the string must be same. So otherwise either length of the string will increase or string will get slack. So basically, if this part of the string is going with a velocity v2 and this part of the string is going with a velocity v1, so component along the string will have to be same. Then only the length of the string remains constant. So the component here along the string is v2 cos theta 2 and the component here is v1 cos theta 1. So these need to be equal. V1 cos theta 1 has to be equal to v2 cos theta 2. So above concept is an important concept. So you just need to remember that component of velocity along the length of the string of any two point of the string must be same. If the string length has to be constant, the component of velocities of the end points along the length of the string has to be equal. Otherwise, the length will change. It will not remain constant. So this concept is very important. We'll see how to use this concept. For example, if we take this example, so two blocks A and B are connected, okay, with an inextensible string moving as shown in the figure. If V1 and V2 are the respective speeds of the block A and B, then determination of relation between two velocities. हम लोग को दोनों velocity के बीच में relation निकालना है. हमने ये बोला था कि ये v1 से इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है तो अलोंग द स्ट्रिंग इसका जो कंपोनेंट होगा दिस इज थीटा दिस इज आल्सो थीटा. सो अलोंग द स्ट्रिंग देयर विल बी टू कंपोनेंट वन अलोंग एंड वन परपेंडिकुलर. तो अलोंग द स्ट्रिंग जो इसका कंपोनेंट होगा दैट इज v1 cos थीटा. सो वी सेड दैट द अलोंग द स्ट्रिंग कंपोनेंट हियर अलोंग द स्ट्रिंग द कंपोनेंट इज v2 हियर अलोंग द स्ट्रिंग इट इज v1 cos थीटा. सो रिलेशन क्या हो जाएगा यहां पे v1 cos थीटा इज इक्वल टू v2. सो रिलेशन बिटवीन द वेलोसिटीज ऑफ द टू इज v1 cos थीटा इज इक्वल टू v2. इज दिस क्लियर? क्लियर है बच्चों आप लोगों को? Yes, sir. ओम आ रहा है समझ? ओके. नाउ इफ यू सी इट हियर इन द फिगर शोन a rod of length L is inclined at an angle theta. So this is the length of the rod, okay, which is inclined at an angle theta with the horizontal against a smooth wall. If the rod A moves instantaneously with V1, so ye jo end hai na, ye V1 speed se vertically move kar raha hai. Calculate the velocity of end B. So hum log ko is wale end ke का वेलोसिटी निकालना. मान लो ये वेलोसिटी v2 है, ये अगर v2 है,
हम लोगों ने देखा था, अभी बात किया था, बिकॉज लेंथ ऑफ दिस रॉड इज टू बी स्टेशनरी, इज टू बी कॉन्स्टेंट, द कॉम्पोनेंट ऑफ वेलोसिटी अलोंग दिस रॉड, ये जो कॉम्पोनेंट है इस वी वन का, ये थीटा है, तो ये कितना है 90 माइनस थीटा है, तो इधर जो कॉम्पोनेंट होगा वी वन इंटू कॉस 90 माइनस थीटा, सो ये क्या हो गया वी वन कॉस 90 माइनस थीटा, वी वन साइन थीटा हो गया, और ये अगर थीटा है तो ये भी थीटा होगा, है ना। अब ये थीटा है तो द कॉम्पोनेंट अलोंग द रॉड इज वी टू कॉस थीटा, नाउ द कॉम्पोनेंट अलोंग द स्ट्रिंग और रॉड, जिसका भी लेंथ कॉन्स्टेंट रखना है उसके अलोंग का कॉम्पोनेंट सेम होता है, तो वी वन साइन थीटा विल बी इक्वल टू वी टू कॉस थीटा, सो कैलकुलेट द वेलोसिटी ऑफ द एंड बी, तो वी टू इज इक्वल टू वी वन साइन थीटा अपॉन cos theta, so this is v1 tan theta, so the velocity v2 is equal to v1 tan theta, so you can write the concept as the component of velocity, since the length of rod has to be constant, length of rod has to be constant, component of velocity along the length of the rod needs to be equal. क्लियर है बच्चों? क्लियर है? इज दिस क्लियर टू एवरीवन? Yes, sir. Try doing this question.
आर यू एबल टू सॉल्व? बन रहा है आप लोग से? अब देखो इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, इन द अरेंजमेंट आई थिंक टू यू कॉस थीटा. विच वन? टू यू कॉस थीटा. नहीं, टू यू कॉस थीटा नहीं है इसका आंसर, ऑप्शन फोर है इसका आंसर. So see, in the arrangement shown in figure, the ends P and Q of an inextensible string move downward with a speed U. ये भी U से move कर रहा है, ये भी U से move कर रहा है. Pulley A and B is fixed. Mass M moves upward with a speed. इसका speed मान लो ऊपर जाने का V है. तो हम लोगों ने देखा था कि भाई the velocity along the string, string के along इसका velocity क्या हो जाएगा? V cos theta इधर, और इधर भी जो string के along velocity है V cos theta है. तो ये v cos theta है, ये किसके बराबर है? इस u के बराबर होगा. स्ट्रिंग के अलोंग यहाँ पे जो वेलोसिटी है वो u है. तो वेलोसिटी इज अलोंग द स्ट्रिंग, विल रिमेन इक्वल एट टू एंड्स. सो दिस विल बी u इज इक्वल टू v cos theta. So v is equal to u upon cos theta. So answer is u upon cos theta. Is it clear? आ गया समझ? सभी को आ गया समझ? नाउ दिस क्वेश्चन इज सिमिलर. वेट, यू कैन अटेम्प्ट दिस क्वेश्चन. ये क्वेश्चन हम लोग अभी क्लास में करेंगे. सो इन द अरेंजमेंट शोन इन फिगर, द वेलोसिटी ऑफ रॉड एट एनी इंस्टेंट इन डाउनवर्ड डायरेक्शन इज वी नॉट. देन व्हाट विल बी द वेलोसिटी ऑफ ट्रायंगुलर वेज इन द हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन एट दैट इंस्टेंट. तो इसका वेलोसिटी, जो रॉड का वेलोसिटी डाउनवर्ड डायरेक्शन में, इसका वेलोसिटी डाउनवर्ड डायरेक्शन में वी नॉट है. तो हमें निकालना है कि ये जो ट्रायंगुलर वेज है इसका वेलोसिटी क्या होगा, इस डायरेक्शन में इसका वेलोसिटी क्या होगा. सो देखो ये समझो, जब ये एक्स डिस्टेंस से मूव करेगा, मान लो ये रॉड वाइड एक्स डिस्टेंस नीचे आया. सो लेट्स से इट हैज मूव्ड डाउन बाय डिस्टेंस वाई. इन दैट केस द वेज विल मूव अ डिस्टेंस एक्स टुवर्ड्स राइट. भाई इसको जब नीचे की तरफ पुश करोगे तो वेज किधर मूव करेगा? इस डायरेक्शन में मूव करेगा. तो अगर इसको वाई डिस्टेंस मूव कराएं तो वेज कितना मूव कर रहा है? वेज एक्स डिस्टेंस मूव कर रहा है हॉरिजॉन्टली, राइट. सो अब इफ यू सी वी हैव, अच्छा यहां पे अगर आप देखो ये वाई हो गया और ये एक्स हो गया, तो वाई अपॉन एक्स इज इक्वल टू tan theta. Okay, so y upon x, the value of y upon x is equal to tan theta. So y is equal to x tan theta. Okay, so y ka value x tan theta ho gaya, y is equal to x tan theta. So now what we'll do, differentiating twice the above equation, ya ek hi bar kyunki velocity ka relation nikalna hai. Differentiating with respect to time, so we'll have dy upon dt is equal to dx upon dt tan theta. Tan theta to constant hai. Dy upon dt agar karenge to dy by dt v naught hai. Dx by dt maan lo v hai x direction mein tan theta. तो हम लोग को जो वेज का जो वेलोसिटी होगा वी एक्स, दिस इज इक्वल टू वी नॉट अपॉन टेन थीटा विच इज वी नॉट कॉट थीटा. वी नॉट डिवाइडेड बाई टेन थीटा इज वी नॉट कॉट थीटा.
Is it clear? Clear, bachcho? Now we'll learn the concept of pseudo force. Okay. Now frame of reference and pseudo force. So pseudo force hota kya hai? There are two kind of frame of reference. One is inertial frame of reference and other is non-inertial frame of reference. Hai na? Do tarike ka frame of reference hota hai. Ek inertial frame of reference, dusra non-inertial frame of reference. Pehle to frame of reference kya hai? भाई जिसके रेस्पेक्ट में हम लोग मोशन को स्टडी कर रहे हैं उसको फ्रेम ऑफ रेफरेंस कहते हैं। जैसे अगर हम लोग ओरिजिन मान के एक्स एक्सिस वाई एक्सिस हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल को बोलते हैं और ओरिजिन तो एक कोऑर्डिनेट एक्सिस हमारे पास हो एक्स एक्सिस वाई एक्सिस ओरिजिन और टाइम यहाँ पे टी इज इक्वल टू जीरो एट एक्स इज इक्वल टू जीरो टी इज इक्वल टू जीरो टाइम भी साथ में एक जुड़ा हुआ हो इस कोऑर्डिनेट एक्सिस को टाइम के साथ हम लोग बेसिकली फ्रेम ऑफ रेफरेंस कहते हैं सो सराउंडिंग विद रिस्पेक्ट टू विच मोशन ऑफ ऑब्जेक्ट इज एनालाइज्ड एंड डिफरेंट मेजरमेंट्स आर मेड इज कॉल्ड फ्रेम ऑफ रेफरेंस तो ऐसे आसपास के सराउंडिंग जिसके रेस्पेक्ट में हम किसी ऑब्जेक्ट के मोशन को एनालाइज करते हैं और मेजर करते हैं राइट इज कॉल्ड फ्रेम ऑफ रेफरेंस द फ्रेम रेफरेंस फ्रेम इज एसोसिएटेड विद अ कोऑर्डिनेट सिस्टम एंड अ क्लॉक टू मेजर द पोजिशन सो कोऑर्डिनेट सिस्टम जो रेफरेंस फ्रेम होगा उसमें क्या क्या होना चाहिए एक कोऑर्डिनेट सिस्टम होना चाहिए मतलब एक्स एक्सिस किधर है वाई एक्सिस किधर है वो मेंशनड होना चाहिए और टाइम एक जो है ना क्लॉक शुड ऑल्सो बी अटैच टू द कोऑर्डिनेट सिस्टम जिसमें कि हम लोग मेजर कर सकें टाइम देर आर टू टाइप्स ऑफ रेफरेंस फ्रेम एक होता है इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस और दूसरा होता है नॉन इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस वो फ्रेम ऑफ रेफरेंस है जो कि या तो स्टेशनरी है या यूनिफॉर्म वेलोसिटी से मूव कर रहा है नॉन इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस वो रेफरेंस फ्रेम है जो कि एक्सेलरेटेड है एक्सेलरेट कर रहा है वो फ्रेम ऑफ रेफरेंस ठीक है अब जितने भी न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन के इक्वेशंस है वो हम इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस में ही लिख सकते हैं वैलिड है नॉन इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस में न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन वैलिड नहीं है अगर हम लोग को न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन को नॉन इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस में लिखना है तो उस केस में हमें जो हमारा जो ऑब्जर्वर है वो ऑब्जर्वर खुद उस फ्रेम ऑफ रेफरेंस में होना चाहिए इन एक्सेलरेटेड फ्रेम ऑफ रेफरेंस में और उन ऑब्जेक्ट पे एक स्यूडो फोर्स लगता है जो कि ऑपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ एक्सेलरेशन लग रहा होता है उस ऑब्जेक्ट क्या होता है स्यूडो फोर्स कैसे वैल्यू निकालते हैं उसका वी विल सी अभी So inertial frame of reference पहले अगर देखें a reference frame in which Newton's first law is valid is called inertial frame of reference. तो Newton's first law अगर valid है किसी frame of reference में उसको हम लोग inertial frame of reference कहते हैं. According to first law of motion, state of a body will not change until and unless an external force compels it to do so. ठीक है? जो state of motion, state of body है, this will not change. ठीक है until unless an external force compels it to do so. Now frame moving at constant velocity relative to a known inertial frame is also an inertial frame. ठीक है so अगर एक constant velocity से move कर रहा है कोई frame उसको भी inertial frame ही बोलेंगे stationary वाले को तो बोलते ही हैं अगर वो constant velocity से भी move कर रहा है उसको भी inertial frame बोलते हैं in an inertial frame an object subject to zero net force will stay at rest or move at constant velocity. So if an object is in a stationary frame or inertial frame of reference, so there when the object ya to zero force laga rahe hain ya net force zero net force jab laga rahe hain to ya to object rest pe hoga ya uniform velocity se move karega. If acceleration of a particle is zero in one inertial frame it is zero in all inertial frames so kisi inertial frame mein agar acceleration zero hai to kisi bhi dusre inertial frame mein acceleration hamesha zero hi hoga
non-inertial frame of reference, any frame of reference having acceleration with respect to an inertial frame is called non-inertial frame of reference, right? तो अगर frame of reference जो है खुद accelerate कर रहा है उसको non-inertial frame of reference कहते हैं। जैसे consider a bus moving with uniform velocity with an unattended bag on the floor. Bag on the described can be described at rest with respect to bus. Suppose driver applies brake suddenly. जैसे ही apply करेगा brake, we see bag moving forward. That is with respect to bus. Although we know bag has moved forward due to inertia of motion, we can say that bag has started moving with respect to bus without an external force in this situation. But bus is a non-inertial frame of reference. उसी तरह rotating और revolving frame भी non-inertial frame of reference है, है ना? Earth is also a non-inertial frame of reference. But day-to-day life में for purpose of analyzing motion, Earth is considered to be an inertial frame. क्योंकि Earth खुद भी rotate कर रहा है ना और revolve कर रहा है, तो stationary तो है नहीं. और इनफैक्ट जब रोटेट कर रहा है मतलब उसका डायरेक्शन हर मोमेंट पे चेंज कर रहा है, मतलब वेलोसिटी भी यूनिफॉर्म नहीं है. वेलोसिटी अगर यूनिफॉर्म नहीं है, है ना, तो इसका मतलब फॉर ऑब्जेक्ट विच इज एक्सेलरेटिंग, कोई भी ऑब्जेक्ट जब सर्कुलर मोशन में मूव करेगा तो मतलब एक्सेलरेट कर रहा है सेंट्रिपिटल फोर्स से. तो बिकॉज दिस ऑब्जेक्ट व्हेन इट इज मूविंग इन अ सर्कुलर मोशन इट इज एक्सेलरेटिंग, वी से दैट इट इज अ नॉन इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस. अर्थ इज ऑल्सो अ नॉन इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस. नाउ एट द सेम टाइम फॉर एनालाइजिंग द मोशन ऑफ प्लैनेट, अर्थ शुड बी ट्रीटेड एज नॉन इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस. सो बेसिकली अगर अर्थ अर्थ के ऊपर जो भी मोशन हम लोग देखते हैं वो सारे मोशंस के लिए हम अर्थ को इनर्शियल फ्रेम ऑफ रेफरेंस मानते हैं. सो स्यूडो फोर्स इज एन इमेजिनरी फोर्स विच इज रिकॉग्नाइज्ड ओनली बाय अ नॉन इनर्शियल ऑब्जर्वर टू एक्सप्लेन द फिजिकल सिचुएशन अकॉर्डिंग टू न्यूटन्स लॉ. सो मैग्नीट्यूड ऑफ स्यूडो फोर्स इज इक्वल टू द प्रोडक्ट ऑफ मास ऑफ द ऑब्जेक्ट एंड द एक्सेलरेशन ए ऑफ द फ्रेम ऑफ रेफरेंस. डायरेक्शन ऑफ फोर्स इज ऑपोजिट टू द डायरेक्शन ऑफ एक्सेलरेशन. फोर्स इज इमेजिनरी इन द सेंस दैट इट हैज नो फिजिकल ओरिजिन, दैट इज इट इज नॉट कॉज्ड बाय वन ऑफ द बेसिक इंटरेक्शन इन नेचर. इट डज नॉट एग्जिस्ट इन द एक्शन रिएक्शन पेयर. So basically, if let's say this is mass of an object, right? Now, if this object, इसके ऊपर एक और block रखा हुआ है, and let's say the mass is capital M here and the mass here is small m. Let's say this whole system is this नीचे वाला block, this is accelerating with a acceleration, right? In the forward direction. तो ये ऊपर वाले ब्लॉक पे है ना एक पीछे की तरफ फोर्स लगता है. बिकॉज ये ऊपर वाला ब्लॉक एक ऐसे ब्लॉक पे है जो कि खुद एक्सेलरेट कर रहा है, तो इसके लिए इस स्मॉल ब्लॉक M के लिए ये जो फ्रेम है, ये रेफरेंस जो है, ये फ्रेम ऑफ रेफरेंस खुद एक्सेलरेट कर रहा है. मतलब जिस ब्लॉक पे ये बैठा हुआ है वो ब्लॉक खुद ही एक्सेलरेट कर रहा है. तो इस पे एक स्यूडो फोर्स लगेगा किस डायरेक्शन में, opposite to the direction of acceleration. तो acceleration right side में हो रहा है, तो pseudo force FP इस पे left side में लगेगा, is equal to mass of the object and the acceleration A. जिस object पे pseudo force लग रहा होता है उसका mass और जो acceleration इसका है frame of reference, मतलब जो platform जिस पे वो खड़ा है या जिस mass पे वो है उसका acceleration M into A. तो FP is equal to M into A. This is basically a pseudo force. ठीक है? So pseudo force actually कहीं exist नहीं करता. It appears to act on this object. है ना? Appear करेगा कि इस पे लग रहा. But actually कोई pseudo force ऐसा चीज होता नहीं है. Actual case में. But it appears. तुमको Newton's laws of motion को लिखेंगे तो इस पे आपको ये pseudo force लिख के ही आप इसको define कर सकते हो. अगर ऑब्जर्वर जो न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन जिस ऑब्जर्वर के रेस्पेक्ट में लिख रहे हैं वो खुद भी इस कैपिटल एम के ऊपर ही खड़ा है तब इस पे एक स्यूडो फोर्स लगेगा. अगर ऑब्जर्वर ग्राउंड पे होता है ना तब कोई स्यूडो फोर्स नहीं होता. क्लियर है बच्चों? सो कुछ कॉन्सेप्ट्स हैं जो स्यूडो फोर्स के
इस पे हम लोग सॉल्व करते हैं क्वेश्चंस. जैसे यहाँ पे अगर हम लोग बात करें इस क्वेश्चन में, सो इन दिस क्वेश्चन अ ब्लॉक स्लाइड्स डाउन फ्रॉम टॉप ऑफ अ स्मूथ इंक्लाइन प्लेन ऑफ एलिवेशन थीटा फिक्स्ड इन एन एलिवेटर गोइंग अप विद एन एक्सेलरेशन ए नॉट. देखो ये जो जिस एलिवेटर पे है ना वो एक्सेलरेशन ए नॉट से ऊपर जा रहा है. द बेस ऑफ द इंक्लाइन हैज अ लेंथ एल. ठीक है, इसका जो बेस है इसका लेंथ एल हो गया इसका. सो बेस ऑफ द इंक्लाइन हैज लेंथ एल. फाइंड द टाइम टेकन बाय द ब्लॉक टू रीच द बॉटम. फाइंड फोर्स बिटवीन ब्लॉक एंड इंक्लाइन प्लेन. ओके, सो अब हम लोग इसका फ्री बॉडी डायग्राम अगर हम लोग बनाए, इसका मास m ले लेते हैं, इस पे जो फोर्सेस लग रहे हैं नीचे की तरफ mg लग रहा है, और देखो बिकॉज ये एक्सेलरेट a नॉट से ऊपर कर रहा है तो इस पे एक और फोर्स लगेगा स्यूडो फोर्स. बिकॉज जिस प्लेटफॉर्म पे ये है, जिस एलिवेटर पे ये है, एलिवेटर खुद एक्सेलरेट कर रहा है तो इस पे एक स्यूडो फोर्स लगेगा नीचे की तरफ जिसका वैल्यू होगा m इंटू मास ऑफ दिस ऑब्जेक्ट इंटू एक्सेलरेशन a नॉट. अब इन इन दोनों का जो कंपोनेंट है इस डायरेक्शन में जो कंपोनेंट होगा दिस विल बी mg प्लस m a नॉट साइन थीटा. इस डायरेक्शन में जो फोर्सेस हैं mg प्लस m a नॉट कॉस थीटा. नॉर्मल रिएक्शन n है. ठीक है, अब नेट जो इसका एक्सेलरेशन हो जाएगा नीचे आने का ए एक्सेलरेशन है लेट से. सो ये दोनों फोर्स मिलके उसको वो एक्सेलरेशन दे रहा होगा. एम ए नॉट साइन थीटा इज इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन ए. ठीक है, सो दैट मींस एम को कॉमन ले लो, जी प्लस ए नॉट इनटू साइन थीटा इज इक्वल टू मास इनटू एक्सेलरेशन ए. एम कट गया, a is equal to g plus a naught into sin theta. Now, ये जो base of the incline is l. Find the time taken by the block to reach the bottom. तो अगर इसका base का length l है, हम लोग को time निकालना है इसको यहाँ से यहाँ travel करने में. तो देखो, s is equal to ut plus half a t square होता है. ये l है. ये जो डिस्टेंस निकालोगे, देखो l बाय ये डिस्टेंस मान लो x है, l बाय x इज इक्वल टू cos थीटा. सो x इज इक्वल टू l अपॉन cos थीटा. अब इसको यूज करते हैं हम लोग, l अपॉन cos थीटा इज इक्वल टू ut. u तो जीरो था इनिशियली, रेस्ट पे था ये, तो हाफ इंटू एक्सेलरेशन जो इस डायरेक्शन में है नीचे की तरफ, ये एक्सेलरेशन हम लोगों ने निकाल रखा है g प्लस ए नॉट साइन थीटा. तो g प्लस ए नॉट इंटू साइन थीटा t स्क्वायर. हम लोग को t का वैल्यू निकालना है. सो दिस विल बी 2l बाय g प्लस ए नॉट साइन थीटा इंटू कॉस थीटा का स्क्वायर रूट. दिस इज इक्वल टू टाइम थीटा. क्लियर है बच्चों? फोर्स बिटवीन ब्लॉक एंड इंक्लाइन प्लेन मतलब n जो नॉर्मल रिएक्शन है वो हम लोग को निकालने बोला है. n इज इक्वल टू एम जी प्लस एम ए नॉट इंटू कॉस थीटा. इज दिस क्लियर टू एवरीवन?
क्लियर है बच्चों? चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्या क्वेश्चन, ये क्या कह रहा है? All surfaces are smooth in the adjoining figure. Find the force such that block remains stationary with respect to wedge. हम लोग यहाँ पे कितना फोर्स लगाएंगे कि ब्लॉक स्टेशनरी हो जाए? ब्लॉक का टेंडेंसी क्या होगा? नीचे आने का होगा। इसको स्टेशनरी होना है, इसका मतलब इस पे ऊपर की तरफ एक फोर्स लग रहा होगा। वो ऊपर की तरफ क्या फोर्स लग रहा होगा? मान लो तुमने इसको F फोर्स से पुश किया है, तो ये पूरा जो जो प्लेटफॉर्म वेज है, ये एक्सेलरेशन ए से इधर जाएगा। तो अगर हम लोग इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं, इस ब्लॉक का जो स्मॉल एम ब्लॉक है, इसका फ्री बॉडी डायग्राम बनाओगे, एक इधर जो इसका वेट जो है नीचे की तरफ mg लग रहा है, इसके दो कंपोनेंट हो गए, एक mg cos थीटा और इधर mg sin थीटा, और जो इस पे एक स्यूडो फोर्स लगा है, क्योंकि जिस वेज पे ये ब्लॉक है वो खुद एक्सेलरेट कर रहा है राइट के तरफ, स्यूडो फोर्स हमेशा एक्सेलरेशन के ऑपोजिट डायरेक्शन में लगता है, विच इज इक्वल टू एम इंटू ए लेफ्ट के तरफ। तो ये जो स्यूडो फोर्स लेफ्ट के तरफ लग रहा है, और ये जो एम जी साइन थीटा है, राइट, तो अब इसका जो एक कॉम्पोनेंट हम लोग, ये अगर ये थीटा है तो ये क्या हो जाएगा? एम ए कॉस थीटा हो जाएगा, ठीक है, और एक इधर एक वैल्यू होगा एम ए साइन थीटा। तो इधर दो फोर्स हो गया बेसिकली, एक इस डायरेक्शन में, एक इस डायरेक्शन में, एम ए के दो कंपोनेंट्स हो गए। अगर इस ब्लॉक को स्टेशनरी रहना है तो इंक्लाइन के नीचे जितना फोर्स लग रहा है, विच इज एम जी साइन थीटा, दैट हैज टू बी इक्वल टू द फोर्स विच इज एक्टिंग अप द इंक्लाइन। अप द इंक्लाइन कितना लग रहा है? एम ए कॉस थीटा लग रहा है। तो ये जो mg sin थीटा है, ये ma cos थीटा के बराबर होगा, और उस केस में a इज इक्वल टू जो एक्सेलरेशन है इज इक्वल टू g sin थीटा अपॉन cos थीटा। हमें कह रहा है फाइंड f, f का जो वैल्यू है, देखो कैपिटल f इज इक्वल टू कैपिटल m प्लस स्मॉल m इंटू एक्सेलरेशन a। पूरा सिस्टम को मान लो, सिस्टम दोनों ब्लॉक को मिला के, तो टोटल मास क्या हो जाएगा? कैपिटल एम प्लस स्मॉल एम इनटू एक्सेलरेशन ए। तो एक्सेलरेशन ए कितना हो गया? एफ डिवाइडेड बाय कैपिटल एम प्लस स्मॉल एम। ये हमारा पहला इक्वेशन था, ये हमारा दूसरा इक्वेशन है। यहाँ पे रिप्लेस कर दो, वन इन टू को कंबाइन कर दो, ए की जगह हम लोग लिखेंगे एफ डिवाइडेड बाय कैपिटल एम प्लस स्मॉल एम इज इक्वल टू जी टेन थीटा। So F is equal to capital M plus M into G into tan theta. Clear है बच्चों? सबको समझ में आ रहा है? चलिए लेट्स मूव टू द नेक्स्ट वन। ये क्वेश्चन भी एक अच्छा क्वेश्चन है स्यूडो फोर्स के कॉन्सेप्ट पे। आपको यहाँ पे क्या कह रहा है कि अ पेंडुलम ऑफ मास m इज हैंगिंग फ्रॉम द सीलिंग ऑफ अ कार हैविंग एन एक्सेलरेशन a नॉट। एक कार में एक पेंडुलम लगा हुआ है, ठीक है, पेंडुलम लगा हुआ है इस कार के अंदर, और कार एक्सेलरेट कर रहा है ए नॉट एक्सेलरेशन से। सो पेंडुलम ऑफ मास एम इज हैंगिंग फ्रॉम अ सीलिंग ऑफ अ कार हैविंग एन एक्सेलरेशन ए नॉट विथ रिस्पेक्ट टू द रोड इन द डायरेक्शन शोन। फाइंड द एंगल मेड बाय द स्ट्रिंग विद द वर्टिकल। तो हम लोग को ये एंगल निकालना है जो कि स्ट्रिंग जो है वर्टिकल से बना रहा है, ठीक है। सो दिस इज एंगल थीटा। अब यहां पे देखो आप, इसका अगर हम लोग फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं, इस पे नीचे के तरफ फोर्स एक लगेगा एम जी, ठीक है,
एक जो ये जो ए नॉट एक्सेलरेशन से इधर जा रहा है तो इस पे जो अंदर स्यूडो फोर्स लगेगा क्योंकि ये इस कार में है और कार खुद एक्सेलरेट कर रहा है तो इस पे एक स्यूडो फोर्स लग जाएगा एम ए नॉट इस डायरेक्शन में, और ये जो टेंशन है ये टेंशन टी लग रहा है इस डायरेक्शन में, ये एंगल थीटा है तो ये भी एंगल थीटा होगा, टी का दो कॉम्पोनेंट हो जाएगा, एक वर्टिकल कॉम्पोनेंट टी कॉस थीटा हो गया और हॉरिजॉन्टल कॉम्पोनेंट टी साइन थीटा हो गया। हमें एंगल थीटा निकालना है जो कि ये वर्टिकल से बना रहा है। तो अब बिकॉज ये स्टेशनरी इक्विलिब्रियम कंडीशन में जितना फोर्स ऊपर लग रहा होता उतना ही नीचे लग रहा है और जितना राइट में लग रहा है उतना लेफ्ट में लग रहा है, तो राइट में टी साइन थीटा इज इक्वल टू एम ए नॉट और ऊपर टी कॉस थीटा इज इक्वल टू एम जी। अब इन दोनों को डिवाइड कर दो, ठीक है, ये फर्स्ट है ये सेकेंड है, सो आप कर रहे हो डिवाइडिंग वन बाय टू, तो टी साइन थीटा बाय कॉस थीटा करोगे, टी साइन थीटा डिवाइडेड बाय टी कॉस थीटा इज इक्वल टू एम ए नॉट डिवाइडेड बाय एम जी, टी और टी कैंसिल हो गया, एम एम कैंसिल हो गया, साइन थीटा बाय कॉस थीटा टेन थीटा हो जाएगा इज इक्वल टू ए नॉट अपॉन जी, सो एक्सेलरेशन ए नॉट इज इक्वल टू जी टेन थीटा हो गया, ठीक है। सो फाइंड द एंगल मेड बाय द, सो बेसिकली टेन थीटा विल बी इक्वल टू ए नॉट अपॉन जी, और थीटा इज इक्वल टू टेन इनवर्स ए नॉट अपॉन जी। अब ये थीटा का वैल्यू निकल गया, अब दूसरा हमें कह रहा है टेंशन इन द स्ट्रिंग निकालने, टी निकालने के लिए बोला जा रहा है, सो टी इज इक्वल टू कुछ भी निकाल लो एम जी बाय कॉस थीटा कर लो या फिर एम ए नॉट बाय साइन थीटा, कोई भी वैल्यू निकाल सकता, ठीक है। सो थीटा के टर्म्स में अगर नहीं निकालना चाहते हैं तो हम ये भी कर सकते हैं स्क्वायरिंग एंड एडिंग वन इन टू, सो स्क्वायरिंग एंड एडिंग वन इन टू, तो हम लोग ये क्या हो जाएगा टी स्क्वायर साइन स्क्वायर थीटा प्लस टी स्क्वायर कॉस स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू एम स्क्वायर ए नॉट स्क्वायर प्लस एम स्क्वायर जी स्क्वायर, सो टी स्क्वायर हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा इज इक्वल टू एम स्क्वायर ए नॉट स्क्वायर प्लस जी स्क्वायर, साइन स्क्वायर थीटा प्लस कॉस स्क्वायर थीटा वन हो गया, टी स्क्वायर इज इक्वल टू एम स्क्वायर रूट एम स्क्वायर इंटू ए नॉट स्क्वायर प्लस जी स्क्वायर, सो टेंशन टी इज इक्वल टू एम रूट अंडर ए नॉट स्क्वायर प्लस जी स्क्वायर, ये टेंशन टी हो गया। क्लियर है बच्चों? सो दिस इज इट फॉर न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन। अब हम लोग नेक्स्ट क्लास से फ्रिक्शन स्टार्ट करेंगे, है ना, तो आप लोग खूब प्रैक्टिस कीजिए इसका, एंड आई विल बी सेंडिंग यू ऑल द थ्योरी पार्ट एंड द क्वेश्चंस टू प्रैक्टिस। मैंने डीपीपी तुम लोग को भेजा भी है न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन का, उसको तुम लोग अब पूरा कर सकते हो, और एच सी वर्मा से करो क्वेश्चंस जितने क्वेश्चंस होते हैं तुमसे, क्योंकि एच सी वर्मा काफ़ी अच्छी बुक है उसको करने के लिए, और इसके अलावा और भी डीपीपीज भेजेंगे। कीप ऑन डूइंग क्वेश्चंस, कीप ऑन प्रैक्टिसिंग and keep on learning new things, okay?